नमस्कार, मैं हूं अमित कटोच। स्वागत है आपका आपके अपने चैनल बेसिक मैथ एंड जीके विद अमित में। आज जो है 31 जुलाई 2021 है और ये जो है JOIT पोस्ट कोड 817 का आज का टाइपिंग टेस्ट का पेपर है। ये जो है बैच नंबर फर्स्ट और सेकंड का पेपर है और इसमें जो है टोटल 1828 टॉक आए हैं। और पेपर लेवल की बात करें तो इसमें सेम टू सेम वैसे ही है जैसे प्रीवियस पेपर आ रहे हैं। तो आप प्रैक्टिस करते रहें और आपको जो है इसी चैनल के ऊपर जितने भी जो सेट हैं वो प्रोवाइड करवाए गए हैं और आगे भी आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे। तो जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि फर्दर जो भी अपडेट लेके आएँ वो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।